लंबी तलाश के बाद आखिर उन्हें मादाओं का झुंड दिख गया है और वो अपनी खुशी मुश्किल से काबू में रख पा रहे हैं। जुनून भड़क चुका है और पीछा शुरू हो गया है। पीछा करने की ऐसी रोमांचक घटना को पहले कभी फिल्माया नहीं गया। कम ऑक्सीजन के बावजूद हिरण अपने मजबूत दिल और ज्यादा हीमोग्लोबिन की मदद से ये दौड़ जारी रखते हैं। मुकाबला नर की ताकत दिखाता है। उनके बड़े मजबूत सींग खतरनाक हथियार हैं। ज्यादातर युवा नर सींग भिड़ा रहे हैं, लेकिन ये वाला नहीं। इसका पैंतरा है ऊपर से सब देखना और सही वक्त का इंतजार करना। इसने एक सुंदर मादा को देख लिया है। अब जब बाकी नर व्यस्त हैं, तो यही सही मौका है। मादा दिलचस्पी दिखाती है और उसे नदी में उतरने का इशारा करती है। वो बेझिझक उसके पीछे चल पड़ता है। हालांकि ये जमीन के लिए ज्यादा ढले हैं, फिर भी सफेद होठों वाले ये हिरण अच्छे तैराक होते हैं। ताकतवर यांगसी नदी भी इनके जुनून के रास्ते में नहीं आ पाती। और जब तक वो दूसरे